हरी चादर जो पर्वत शिखर चुमा करती थी, जहाँ प्राचीन फुसफुसाहटें अंबर तले नाचती थी, जहाँ धूप पत्तों के भूल भुलैया से छनती थी और जीवन एक हरी धुंध में खिलता था, अब महसूस करती है कांटा, ठंडा और क्रूर चीरा। जैसे इस्पात के दांतों की भूख सब खुशी मिटाती है। विशाल वृक्ष गिरता है, जंगल में एक गर्जन होता है, पर चुप्पी छा जाती है जो अनसमझी रह जाती है। पंखों का गायक दल जो भोर को गीत से जगाता था, अब घबराकर उड़ता है, जानता है कुछ गलत है। उनके बुने हुए घर जो कभी शाखाओं में पलते थे, खंडित टुकड़े बनकर पड़े हैं, हल द्वारा तोड़े गए। अंधी प्रकृति जो केवल लकड़ी और लाभ देखती है, शांति, सुंदरता और उस बारिश को अनदेखा करती है जो कभी उतरती थी, कोमल और इतनी मुक्त, अब उग्र होकर एक अशांत सागर की ओर बहती है। जड़ें जिन्होंने पृथ्वी को दृढ़ आलिंगन में रखा था, नदियों को एक बेलगाम दौड़ से रोकती थी, उखड़ और कट गई हैं, मिट्टी को खुला छोड़ दिया है। सूर्य की तेज धूप और उन तूफानों के लिए जो थोपे जाते हैं, अधिक क्रोध के साथ जीवन को बहा ले जाते हैं। एक कीचड़ भरा प्रवाह जहाँ कभी हरियाली खेलती थी। जीव गायब हो जाते हैं आवाज से भागते हुए, ध्वस्त भूमि पर गिरती लकड़ी की। उनके छिपे हुए रास्ते जटिल और पुराने अब खंडहर में पड़े हैं, अनकही कहानियाँ। हवा भारी हो जाती है, प्रकृति की सांस की कमी से एक मौन चेतावनी, मौत की फुसफुसाहट, केवल जंगलों के लिए नहीं बल्कि उन सभी के लिए जो जीवित है, उस उधार की प्रचुरता पर जो ग्रह देता है। ओ चुप्पी सुनो, विनती सुनो, घायल प्रकृति की मुक्त होने की लालसा, इस विनाश से, इस अथक लालच से जो एक रेगिस्तान उगाता है जहाँ कभी जंगल पोषित करता था, हमारी आत्माओं और मनोभावों को अपनी कृपा प्रदान करता था। ज्ञान हमें राह दिखाए, एक कोमल गति पाए, इससे पहले कि नीरव पतन हमारा अपना हो जाए और प्रकृति की जीवंत टेपेस्ट्री मिट जाए।